अंकल अगर तुम्हें मेरे पे विश्वास नहीं है तो चलो तुम्हारी खुशी के लिए मार लेना मेरी गांड पे 4 थप्पड़े। मगर एक बात बताऊं अंकल, तुम्हारी कसम तुम्हारी लड़की को गुलाब गुल्लू ने ही दिया, उसी माँ के लवड़े ने दिया, मैं तो बस खड़ा था दूर। तो बेटा उसे 1 बजे ले आना कॉलेज के बाहर, ठीक है? ठीक है अंकल, 1 बजे वो कॉलेज के बाहर मिलेगा, ठीक है? कौन था फोन पे, किससे बात कर रहा था? अरे वही लड़की जिसको आज अपन दोनों ने गुलाब दिया था, वो बोल रही थी मुझे गुल्लू पसंद आ गया तो कॉलेज के बाहर मिलने का बोल रही थी। तो कल चले जाना तू। हाँ ठीक है, चला जाऊंगा। तेरे जो नए वाले जूते ना वो दे दियो और एक जैकेट दे दियो तेरी, ठीक है? हाँ ठीक है, ले जाना।